जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। श्री कच्छा बाबा सीताराम। श्री परमहंस जी बाबा सीताराम। श्री सर्वजीत जी बाबा सीताराम। श्री विद्यार्थी बाबू सीताराम। श्री दरबारी बाबा सीताराम। जी बाबा सीताराम। जी बाबा सीताराम। विंध्येश्वरी बाबू सीताराम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। जय जय सिया राम जय जय हनुमान। प्रेम से बोलिए राजा रामचंद्र भगवान की जय। जनक जननंदनी माता सीता की जय। वीर बजरंग बली की जय। पवन पुत्र हनुमान की जय। वृंदावन बिहारी लाल की जय। जय जय सीताराम। जय जय सीताराम। जय जय सीताराम। स्ववश विश्व करी बाहुबल निजपुर कीन्ह प्रवेश। अर्थ धर्म कामादि सुख से वही समय नरेश। सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो। मंगल भवनय मंगल हारी प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी। उमा सहित जहि जपत जय सिया राम जय जय हनुमान शंकर राधेश्याम। संसार भर को अपनी भुजाओं के बल से वश में करके राजा ने अपने नगर में प्रवेश किया। राजा अर्थ धर्म और काम आदि के सुखों का समयानुसार सेवन करता था। भूप प्रताप भानु बल पाई। कामधेनु भय भूमि सुहाई। सब दुख बरजित प्रजा सुखारी। धर्मशील सुंदर नर नारी। राजा प्रताप भानु का बल पाकर भूमि सुंदर
कामधेनु मनचाही वस्तु देने वाली हो गई। उनके राज्य में प्रजा सब प्रकार के दुखों से रहित और सुखी थी और सभी स्त्री पुरुष सुंदर और धर्मात्मा थे। सचिव धर्म रुचि हरिपद प्रीति निर्पहित हेतु सिखब नित नीति। गुर सुर शांत पितर मही देवा करहि सदा निरप सब कै सेवा। धर्म रुचि मंत्री का श्री हरि के चरणों में प्रेम था। वह राजा के हित के लिए सदा उसको नीति सिखाया करता था। राजा गुरु देवता संत पितर और ब्राह्मण इन सब की सदा सेवा करता था। भूप धर्म जे वेद बखाने सकल करहि सादर सुख माने। दिन प्रति दे विविध विधि दाना सुनहि शास्त्र बर वेद पुराना। वेदों में राजाओं के जो धर्म बताए गए हैं, राजा सदा आदर पूर्वक और सुख मानकर उन सब का पालन करता था। प्रतिदिन अनेक प्रकार के दान देता और उत्तम शास्त्र वेद और पुराण सुनाता था। नाना बापी कूप तड़ागा सुमन बाटिका सुंदर बागा। विप्रभन सुर भवन सुहाए सब तीरथ विचित्र बनाए। उसने बहुत सी बावलियां, कुएं, तालाब, फुलवाड़ियां, सुंदर बगीचे, ब्राह्मणों के लिए घर और देवताओं के लिए सुंदर विचित्र मंदिर सब तीर्थों में बनवाए। जहां लगी कहे पुराण श्रुति एक एक सब जाग। 12 सहस्त्र सहस्त्र नृप किए सहित अनुराग। सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो। मंगल भवन मंगल हारी रबहु सुदशरथ अजर बिहारी। तुम सहित दही जपत पुरारी। जय सिया राम जय जय हनुमान। गौरी शंकर वेद और पुराणों में जितने प्रकार के यज्ञ कहे गए हैं, राजा ने एक एक करके उन सभी यज्ञों को प्रेम सहित हजार हजार बार किया। हृदय न कछु फल अनुसंधाना। भूप विवेकी परम सुजाना। करहि जे धर्म करम मन बानी। वासुदेव अर्पित नृप ज्ञानी। राजा के हृदय में किसी फल की ठोक कामना न थी। राजा बड़ा ही बुद्धिमान और ज्ञानी था। वह ज्ञानी राजा कर्म मन और वाणी से जो कुछ भी धर्म करता था, सब भगवान वासुदेव के अर्पित करके करता था। के अखिनी राजा कई देश के अखिनी। चढ़ी बर बाजी बारे के राजा। मेर्ग्या कर तब साजी समाजा। विंध्याचल गभीर बन गयो। मृग पुनीत बहु मारत भयो। एक बार वह राजा एक अच्छे घोड़े पर सवार होकर शिकार का सब सामान सजाकर विंध्याचल के घने जंगल में गया और वहां उसने बहुत से उत्तम उत्तम हिरण मारे। फिरत विपिन निर्प दिखे बारहु। जनु बन दुड़ेहु ससहि ग्रसिराहु। बर विधु नहीं समात मुख माही। मनहु क्रोध बस उगलित नाही। राजा ने वन में फिरते हुए एक सुअर को देखा। दांतों के कारण वह ऐसा दिख पड़ता था कि मानो चंद्रमा को ग्रस कर मुंह में पकड़कर राहु वन में आ छिपा हो। चंद्रमा बड़ा होने से उसके मुंह में समाता नहीं है और मानो क्रोध बस वह भी उसे उगलता नहीं है। कोल कराल दसन छवि गाई। तनु विशाल पीबर अधिकाई। घुघुरात है औरों पाए। चकित बिलोकत कान उठाए। यह तो सुअर के भयानक दांतों की शोभा कही गई है। उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था। घोड़े की आहट पाकर वह
घुघराता हुआ कान उठाए चौकन्ना होकर देख रहा था। नील महीधर शिखर सम देखी विशाल बराहु, चपरी चले है सुटु के निर्प, हाक न होई निबाहु। सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो, मंगल भवन मंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी, उमा सहित जहि जपत पुरारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, गौरी शंकर राधे श्याम। नील पर्वत के शिखर के समान विशाल शरीर वाले उस सुअर को देखकर राजा घोड़े को चाबुक लगाकर तेजी से चला और उसने सुअर को ललकारा कि अब तेरा बचाव नहीं हो सकता। आवत देखे अधिक रब बाजी, चलहु बराह मरुत गति भाजी, तुरत केन्ह निरपसर संधाना, मही मिली गयहु बिलोकत बाना। अधिक शब्द करते हुए घोड़े को अपनी तरफ आता देख सुअर पवन वेग से भाग चला। राजा ने तुरंत ही बाण को धनुष पर चढ़ाया। सुअर बाण को देखते ही धरती में दुबक गया। तकी तकी तीर महिष चलावा, करी छल सुअर शरीर बचावा, प्रगट तुरत जाय मृग भागा, ऋष बस भूप चले हूँ संग लागा। राजा तक तक कर तीर चलाता है, परंतु सुअर छल करके शरीर को बचाता जाता है। वह पशु कभी प्रकट होता है और कभी छिपता हुआ भाग आ जाता है, और राजा भी क्रोध के बस उसके साथ पीछे लगा चला जाता है। गया हूँ दूरी घन गहन बराहु, जहाँ नहाइन गज बाजी निवाहु, अति अकेले बन विपुल कलेशु, तदपि न मेर्गे मग तजहु नरेशु। सुअर बहुत दूर ऐसे घने जंगल में चला गया जहाँ हाथी घोड़े निवाह गम नहीं था। राजा बिल्कुल अकेला था और वन में क्लेश भी बहुत था, फिर भी राजा ने उस पशु का पीछा नहीं छोड़ा। कोल बिलो के भूप भर धीरा, भागी पैठे गिरी गुहा गभीरा, अगम देख निरपति पछताई, फिरहूँ महावन परहूँ भुलाई। राजा को बड़ा धैर्यवान देखकर सुअर भागकर पहाड़ की एक गहरी गुफा में जा घुसा। उसने जाना कठिन देखकर राजा को बहुत पछताकर लौटना पड़ा, पर उस घोर वन में वह रास्ता भूल गया। खेद खिन्न क्षुधित तृषित, राजा बाजी समेत, खोजत व्याकुल सरित सर, जल बिनु भयो अचेत। सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो, मंगल भवन मंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजर उमा सहित जहि जपत पुरारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, गौरी शंकर राधे श्याम। बहुत परिश्रम करने से थका हुआ और घोड़े समेत भूख प्यास से व्याकुल राजा नदी तालाब खोजता खोजता पानी बिना बेहाल हो गया। फिरत विपिन आश्रम एक देखा, तहाँ बस निरपित कपट मुनि भेषा, जासु देश निरपलीन छड़ाई, समर सेन तजी गयहूँ पराई। वन में फिरते फिरते उसने एक आश्रम देखा। वहाँ कपट से मुनि का भेष बनाए एक राजा रहता था, जिसका देश राजा
प्रताप भानु ने छीन लिया था और जो सेना को छोड़कर युद्ध से भाग गया था। यही राजा। समय प्रताप भानु कर जानी, आपन अति असमय अनुमानी। गयहु न गृह मन बहुत गलानी, मिला न राजहि निरपे अभिमानी। प्रताप भानु का समय अच्छे दिन जानकर और अपना कुसमय बुरे दिन अनुमान करके उसके मन में बड़ी ग्लानि हुई। वह ना तो घर गया और ना ही अभिमानी होने के कारण राजा प्रताप भानु से ही मिला। ऋषिउर मारी रंक जिमि राजा, विपिन बसै तापस के साजा। तासु समीप गबन नृप कीन्हा, यह प्रताप रवि तेहि तब चिन्हा। दरिद्र की भांति मन में ही क्रोध को मारकर वह राजा तपस्वी के भेष में वन में रहता था। राजा प्रताप भानु उसी के पास गया। उसने तुरंत पहचान लिया कि यह प्रताप भानु है। राव त्रिषित नहीं सो पहचाना, देख सुबेश महामुनि जाना। उतर तुड़गते कीन्ह प्रणामा, परम चतुर न कहूँ निज नामा। राजा प्यासा होने के कारण व्याकुलता में उसे पहचान न सका। सुंदर भेष देखकर राजा ने उसे महामुनि समझा और घोड़े से उतरकर उसे प्रणाम किया, परंतु बड़ा चतुर होने के कारण राजा ने उसे अपना नाम नहीं बतलाया। भूपति तृषित विलोकिते ही, सरबरो दीन दिखाय। मज्जन पान समेत है, कीन्ह नृपति हर्षाय। सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो, मंगल भवनय मंगल हारी। प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी, उमा सहित जपत पुरारी। जय सिया राम जय जय हनुमान, हरि शंकर राधे श्याम। राजा को प्यासा देखकर उसने सरोवर दिखला दिया। हर्षित होकर राजा ने घोड़ा सहित उसमें स्नान और जलपान किया। गए श्रम सकल सुखी निप भयऊ, निज आश्रम तापस लय गयऊ। आसन दीन अस्त रवि जानी, पुनि तापस बोले ओ मृदुबानी। सारी थकावट मिट गई, राजा सुखी हो गया। तब तपस्वी उसे अपने आश्रम में ले गया और सूर्यास्त के समय जानकर उसने राजा को बैठने के लिए आसन दिया। फिर वह तपस्वी कोमल वाणी से बोला, को तुम्हें कस बन फिरहूं अकेले, सुंदर जुबा जीव पर हेले। चक्रवर्ती के लक्षण तोड़े, देखत दया लागे अति मोड़े। तुम कौन हो? सुंदर युवक होकर जीवन की परवाह न करके वन में अकेले क्यों फिर रहे हो? तुम्हारे चक्रवर्ती राजा के से लक्षण देखकर मुझे बड़ी दया आती है। अब चिंत रहवे करे। नाम प्रताप भानु अवनीशा, तासु सचिव मैं सुनहु मुनीसा। फिरत अहेरे परहु भुलाई, बरे भाग देखहु पद आई। राजा ने कहा, हे मुनीश्वर सुनिए, प्रताप भानु नाम का एक राजा है, मैं उसका मंत्री हूँ। शिकार के लिए फिरते हुए राह भूल गया हूँ। बड़े भाग्य से यहाँ आकर मैंने आपके चरणों के दर्शन पाए हैं। हम कहाँ दुर्लभ दरस तुम्हारा, जानत हो कछु भल हो निहारा। कह मुनि तात भयहु अंधियारा, जो जन सतरी नगरी तुम्हारा। हमें आपका दर्शन दुर्लभ था, इससे जान पड़ता है
कि कुछ भला होने वाला है। मुनि ने कहा, हे तात, अंधेरा हो गया, तुम्हारा नगर यहाँ से 70 योजन पर है। निशा घोर गंभीर बन, पंथ न सुनहु सुजान, बसहु आज अस जाने तुम, जायहु होत बिहान, सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो। मंगल भवन मंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी, उमा सहित कहीं जपत पुरारी, जय सिया राम जय जय हनुमान, गौरी शंकर। हे सुजान, सुनो, घोर अंधेरी रात है, घना जंगल है, रास्ता नहीं है, ऐसा समझकर तुम आज यहीं ठहर जाओ, सवेरा होते ही चले जाना। तुलसी जसी भव्यतव्यता, तैसी मिलहि सहाय, आपुन आवहि ताहि पही, ताहि तहाँ ले जाय, सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो। मंगल भवन मंगल हारी, प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी, उमा सहित कहीं जपत पुरारी, जय सिया राम जय जय हनुमान, गौरी शंकर राधे श्याम। तुलसीदास जी कहते हैं, जैसी भव्यता होनहार होती है, वैसी ही सहायता मिल जाती है, या तो आप ही उसके पास आती है या उसको वहां ले जाती है। भले ही नाथ आय सुधरि सीसा, बांधि तुरग तरु बैठे महिषा, निरपे बहु भांति प्रशंस्यहु ताहि, चरण बांधे निज भाग्य सराही। हे नाथ, बहुत अच्छा, ऐसा कहकर और उसकी आज्ञा सिर चढ़ाकर घोड़े को वृक्ष से बांधकर राजा बैठ गया। राजा ने उसकी बहुत प्रकार से प्रशंसा की और उसके चरणों की वंदना करके अपने भाग्य की सराहना की। पुनि बोले, ओ मृदु गिरा सुहाई, जान पिता प्रभु करहु ठिठाई, मोहि मुनि से सुत विसेवक जानी, नाथ नाम निज कहूँ बखानी। फिर सुंदर कोमल वाणी से कहा, हे प्रभु, आपको पिता जानकर मैं ठिठाई करता हूँ। हे मुनीश्वर, आप मुझे अपना पुत्र और सेवक जानकर अपना नाम धाम विस्तार से बतलाइए। तेहि ना जान निरपहि सो जाना, भूप सुहृद सो कपट सयाना, बैरी पुनि छत्री पुनि राजा, छल बल किन्ह चाहि निज काजा। राजा ने उसको नहीं पहचाना, पर वह राजा को पहचान गया था। राजा तो शुद्ध हृदय था और वह कपट करने में चतुर था। एक तो बैरी, फिर जाति का क्षत्रिय, फिर राजा। वह छल बल से अपना काम बनाना चाहता था। समझ राज सुख दुखित आरती, आवा अनल इव सुलगहि छाती, सरल बचन नृप के सुनि काना, बयर संभार हृदय हर्षाना। वह शत्रु को अपने राज सुख को समझ करके स्मरण करके दुखी था। उसकी छाती कुम्हार के आवे की आग की तरह भीतर ही भीतर सुलग रही थी। राजा के सरल वचन कान से सुनकर अपने बैर को याद करके वह हृदय में हर्षित हुआ। कपटी बोरी बानी मृदुल, बोले हूँ जुगति समेत, नाम हमार भिखारी अब, निर्धन रहित निकेत, सियावर रामचंद्र शंकर जी भजो। मंगल भवन मंगल हारी,
दशरथ अजर बिहारी उमा सहित जहि जपत पुरारी जय सिया राम जय जय हनुमान गौरी शंकर राधेश्याम। बोलिए प्रेम से बोलिए वृंदावन बिहारी लाल की जय। राजा रामचंद्र भगवान की जय। जनक नंदनी सीता माता की जय। जय जय सीताराम।